अस्सलाम वालेकुम भाई, मैं जिद्दा में एक ऐसी प्लेस एक्सप्लोर करा। अगर आप लोग यहाँ सऊदी में होते हुए फ्रोज़न मुर्गी खा खा के थक गए तो ये प्लेस ज़रूर विज़िट करिए। ये जिद्दा में बर्ड मार्केट है और यहाँ पर आपको देसी मुर्गी, बदख, तीतर बटेर, खरगोश, ईमू बर्ड, हर वो चीज़ मिल जाती जो आप खाना चाहते हैं या फिर पालना चाहते हैं। यहाँ तक कि आपको यहाँ पर ऊँट और बकरी भी मिल जाती। अगर आप देसी अंडे खाने के शौकीन हैं तो देसी अंडे भी यहाँ पर मिल जाते हैं। ऐसी ज़बरदस्त सऊदी एक्सप्लोर वीडियोस देखने के लिए मेरे को फॉलो करना नहीं भूलना।